यही कीमा लेकर आज अपने घर से हम निकले, यही कीमा लेकर आज अपने घर से हम निकले। जहाँ है कीमे वाली मशीन वहाँ से कीमा निकले। तो जनाब आज हम आए हैं इधर इमरान गिल साहब की तरफ कीमा अपना करवाने के लिए, गोश्त का कीमा करवाने के लिए। अच्छा हाँ, अल्फाज का बस थोड़ा सा ना हेर फेर होता है ऊपर नीचे, लेकिन कीमा तो ये हमारा बनाएंगे ना, चाहे हमारा बनाए चाहे गोश्त का बनाए, गोश्त भी हमारा ही है। ठीक है, अब आप कहेंगे नहीं ये बकरे का गोश्त है। तो खैर व्यूअर्स, जैसा कि आप देख रहे हैं इमरान गिल साहब ये काफ़ी सारा कीमा कर रहे हैं। तो ये प्रोफेशनल है, ये हमारे पीछे खड़े हैं फ़हद भट्ट साहब, और ये कुछ दोस्त हमारे कस्टमर हैं, इनके दोस्त। ये छोटा सा बच्चा भी बैठा है, ये भी अभी महारत हासिल कर रहा है कीमा बनाने की दोस्तों लोगों का। तो आपको कैसा लगता है जब आप लोगों का कीमा करते हैं, सॉरी गोश्त का कीमा करते हैं? हमारा कीमा कर दें, हमारे लिए इतना काफ़ी है। अच्छा, हमारा गुस्सा वैसे एक और बात है कि आप कीमा भी लोगों का करते हैं और उनसे पैसे भी लेते हैं। सर जी गोश्त भी रखते हैं, गोश्त भी लेते हैं। तो आज आपके कुछ देखे वगैरह जो जहाँ से इस जगह पर पकड़ी होती थी वो नज़र नहीं आ रही, हाँ उस तरफ पड़ी। चलें जी, चलाएँ इस टैलेंट के साथ कीमे वाली मशीन को, देखें कि कीमा किस तरह ये करते हैं हमारे गोश्त का, बल्कि बकरे के गोश्त का। चल रहे सजनी अब क्या सोचे, कीमा न बह जाए कीमा होते होते। अब एक ध्यान ना लो, लदे बंदे ध्यान कर रहे हैं। इसे कहते हैं कि एक प्रोफेशनल कीमा साज। चलो जी व्यूअर्स, पता आपको चलेगा कि कीमा किस तरह होता है। ये देखिए इमरान गिल साहब जो है ना आज ये कर रहे हैं कीमा, और अपना हाथ मैं उससे ये कहता हूँ कि साइड पे रखिए ना कि हाँ जी। आज तो कुदरत हमें इस तरफ लेकर आई है। आज का व्लॉग आपको बहुत पसंद आएगा। जी इस तरफ से कि कीमा किस तरफ से जाता है और किस तरफ से बाहर आता है, किधर जाता है ये चीज़।